हाय फ्रेंड्स, मैं आपको लेटेस्ट प्रोडक्ट के डिटेल्स और स्पेसिफिकेशन के बारे में बताता हूँ। सो टुडे आई एम टेलिंग यू एलजी वॉशिंग मशीन 6 किलोग्राम की फुली ऑटोमेटिक एंड फ्रंट लोडिंग मशीन है। दिस इज़ अ फ्यूचर ऑफ वॉशिंग। इसमें जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो यूज़ की गई है। 6 मोशन कंट्रोल टेक्नोलॉजी है। जो सेलेक्टिव वॉश प्रोग्राम एंड 6 मोशन डायरेक्ट ड्राइव टेक्नोलॉजी मूव्स द वॉश ड्रम इन मल्टीपल डायरेक्शन। सो गाइस, ड्रम मल्टीपल डायरेक्शन में मूव करता है, giving fabric the proper care while getting clothes ultra clean. And inverter direct drive है। LG front loads had its motor attached directly to the drum that reduces the noise, vibration and wear and tear. So guys, इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव की वजह से इसमें काफ़ी wear tear नहीं होता है, कम होता है, नॉइस एंड वाइब्रेशन भी बहुत कम है। स्मार्ट डायग्नोसिस है। एनी प्रॉब्लम विद योर वॉशिंग मशीन जस्ट कनेक्टेड विद द स्मार्ट थैंक यू ऐप। एक इसके साथ एप्लीकेशन है स्मार्ट थैंक यू एलजी की। यू कैन कनेक्ट द ये मशीन को आप कनेक्ट कर सकते हैं और यू कैन डायग्नोज अप टू 86 एरर। हीटर है गेट रिड ऑफ स्टबर्न स्टेन्स एंड एलर्जीज। 40 डिग्री से लेकर 60 डिग्री टेम्परेचर कर सकते हैं आप इसमें। वाटरप्रूफ टच पैनल है। नो मोर ड्राइंग और वेट हैंड्स। अभी ऑटो रीस्टार्ट है। पावर गॉन है। ट्रस्ट योर मशीन साइकिल विल स्टार्ट एग्जैक्टली। अगर पावर चली जाती है तो ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाती है। स्टेनलेस स्टील का ड्रम के साथ आती है। सो इट्स नॉट ए प्लास्टिक, नो बैक्टीरिया, नो जर्म्स। और टब क्लीन, इट हीट्स वाटर 85 डिग्री एंड योर टब इज़ क्लीन अलॉन्ग विद द ड्रम। सो डर्ट एंड वाटर स्टेन्स आर रिमूव विद RPM स्पीड। चाइल्ड लॉक है। सो वॉशिंग मशीन इज़ फिट फॉर चाइल्ड्स। वॉशिंग मशीन जो है इज़ नॉट फॉर चाइल्ड्स प्ले। डिसेबल इट्स कंट्रोल पैनल। सो बेबी केयर है। germ free clothes for your baby is keeping water at 40 degrees centigrade for 15 minutes and then 60 degree removes the enzymes, bacteria and detergent. So this is the detail. You can check out the more details in the description. और if you have any inquiry आपको इस प्रोडक्ट से रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट्स में शेयर कीजिए। थैंक्स वॉचिंग माई वीडियो। स्टे अपडेटेड, स्टे ट्यून्ड। थैंक यू।